नमस्कार। निष्कर्ष भारत देख रहे हैं आप। आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। बिहार में लोकसभा चुनाव जिस तरीके से अब अंतिम चरण में पहुंच गया है, इस बीच मुकाबला जो है वो दिलचस्प होता हुआ नजर आ रहा है। इंडिया अलायंस एनडीए और बीच में निर्दलीय प्रत्याशी और मुकाबला त्रिकोणीय दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। बिहार में 7वें चरण में 8 सीटों पर वोटिंग हो रही है, जिनमें से कई सीटें ऐसी है जहां पे मुकाबला त्रिकोणीय है। और इसी मुकाबले के बीच काराकाट की सीट आती है, जहां एक तरफ उपेंद्र कुशवाहा, दूसरी तरफ राजा राम सिंह और तीसरी तरफ पवन सिंह। तीनों के बीच मुकाबला कड़ा है और तीनों ने यहाँ का जो बोल सकते समीकरण वो त्रिकोणीय बना दिया और लगातार मुकाबला दिलचस्प होते हुए नजर आ रहा है। और कहीं ना कहीं पवन सिंह जो है वो इस मुकाबले में आगे होते हुए नजर आ रहा है। इसी बीच चुनावी सभा में आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के और भारत के रक्षा मंत्री को हूटिंग का सामना करना पड़ा। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आपको बता दें, राजनाथ सिंह जो है बिहार आए थे, जहाँ पे काराकाट की जनता से उन्होंने ये अपील की कि उपेंद्र कुशवाहा को आप वोट दीजिए। इसी भाषण के दौरान लोगों ने और समर्थकों ने ये कह दिया, पवन सिंह जिंदाबाद, पवन सिंह जिंदाबाद। तो देखिए, पवन सिंह की चर्चा तो हो ही रही है, लेकिन इसी बीच जब रक्षा मंत्री आए थे राजनाथ सिंह बिहार, तो उन्होंने भाषण दिया और भाषण में ये कहा कि बिहार के लोगों की राजनीतिक दृष्टिकोण काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। जब यहाँ के लोग खटिया पे 4 लोग बैठते हैं तो सिर्फ बिहार की नहीं, पूरे देश की राजनीति की चर्चा करते हैं। लेकिन राजनाथ सिंह का ये बयान कहीं ना कहीं उनको भारी पड़ता हुआ नजर आया, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने उपेंद्र कुशवाहा के लिए वोट मांगा, तो दूसरी तरफ पवन सिंह जिंदाबाद के नारे लगने लगे और कहीं ना कहीं देश के रक्षा मंत्री को हुटिंग का सामना करना पड़ा। इसके साथ ही आपको बता दें कि राजनाथ सिंह ने अपने भाषण के दौरान कहा कि बिहार के लोगों की राजनीतिक दृष्टि से बहुत आगे। जब 4 लोग चारपाई पर बैठते हैं तो पूरी दुनिया की राजनीति का चर्चा करते हैं। भारत का मस्तक पूरी दुनिया में ऊंचा रहे, इसलिए वोट मांगने आया हूँ। उन्होंने कहा केवल सरकार बनाने के लिए नहीं, बल्कि देश के लिए भी वोट मांगने आया हूँ। विपक्षी पार्टी को निशाना साधते उन्होंने कहा है कि राजद और कांग्रेस ने इंडिया गठबंधन बनाया, वहीं कहीं साथ खड़े लड़ रहे हैं तो कहीं अलग अलग। इंडिया गठबंधन का मतलब है इंडिया तोड़ो गठबंधन। इंडिया गठबंधन वाले अपने ही परिवार के लोगों को चुनाव लड़ा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि भारत की अर्थव्यवस्था के मामले में पूरा विश्व में 8वें स्थान से 5वें स्थान पर पहुंच गया है। और लगातार जो है राजनाथ सिंह जिस तरीके का बयान दे रहे थे, उसी बीच उन्हें पवन सिंह के समर्थकों का सामना करना पड़ा। हूटिंग हुई। अब इसका परिणाम क्या होता है तो देखना लाजमी रहेगा। बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।